चलो पूल तो तैयार कर दिया है, जल्दी जल्दी से पानी डाल देता हूँ। अरे क्या संभव है बाप इसमें रे, इसकी पानी रुक भैंस की सकता है? टांग, इसमें से तो सारा पानी निकल गया। गोलू भैया, तुमने ये कैसा पुल बनाया है? अब तो हमारी सारी वाह, मछली वाह। मर जाएंगी। क्या अरे नहीं लिक्विड मौली, है? तुम देखो, चिंता क्यों करती कितना हो? अच्छा लग देखो रहा मेरे है। पास ये अभी मैजिकल लगाते ही लिक्विड है जो पूरे इस पूल को बिल्कुल पानी वाटर को प्रूफ कैच बना कर देगा और इसमें से पानी की एक बूंद भी बाहर नहीं जाएगी। अच्छा ऐसी बात है, लेकिन ये पूल तो बहुत बड़ा है और तुम्हारा लिक्विड तो पानी जैसा लग रहा है। ये इतने बड़े पूल को वाटरप्रूफ कैसे बनाएगा? क्योंकि मुझे ये कुंभ के मेले में मिला था और ये जादुई है। देखो मेरा पूल बनकर पूल तैयार बन हो के गया तैयार है। मैं हो अभी गया इसमें और पानी अभी डालकर दिखा देखना देता इसका हूँ, कमाल। फिर तुमको विश्वास हो जाएगा, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, अगर तुम भी अपने माँ बाप से प्यार करते हो तो इस वीडियो को करो। लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब दो। करो। नहीं तो मैं समझ आपके जाऊंगा माता कि तुम पिता अपने पापा मर से जाएंगे।